आज सुबह सुबह मैं इस बाल्टी में ले आया भीगी हुई रोटियां, और ये रोटियां हमारे प्यारे प्यारे बजिस के लिए है। पहले तो मैंने रोटियां नीचे रख दी और बजिस की कॉलोनी के आगे से ये पर्दा हटा दिया ताकि इन्हें भी पता लग जाए कि सुबह हो चुकी है। फिर मैं कॉलोनी का गेट खोलकर चल दिया अंदर और इनके सभी बर्तन निकालने लगा। फिर इनके पानी वाले बर्तन अच्छे से धोकर इनमें पानी भरकर ले आया और साथ ही इसमें मिला दिया लिव 52 ताकि इनका पाचन तंत्र सही रहे। फिर इनमें सभी पैरट के लिए रोटियां डालकर एक एक करके इनके केज में डाल दिया और फिर मैंने देखा इस मटकी में बच्चे काफी बड़े हो चुके